नमस्कार, मैं अनुष्का और लाइव भारत न्यूज में आपका स्वागत है। आज का प्रमुख खबर, बिहार के पटना में पिछले 4 दिनों से हो रही थी लगातार बारिश, आज मिला थोड़ी राहत। खबर विस्तार से। बिहार के पटना में पिछले 4 दिनों से लगातार बारिश हो रही थी, लेकिन पिछले 2 दिनों से वहां बारिश रुक गई है। पटना में लगातार बारिश के कारण 80% शहर डूब गया है। जनजीवन बहुत बुरी तरह से प्रभावित हुई है और लोगों को काफी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से जब इस बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने सवाल का जवाब देने के बजाय अपनी नाराजगी को जाहिर करते हुए कहा कि देश में दूसरे जगह पर भी बारिश हो रही है, लेकिन पता नहीं क्यों सब लोग पटना के पीछे ही पड़े हुए हैं। हम आपको बताते हैं कि बिहार में जल जमाव के कारण मजदूरों और रिक्शा चालकों को दैनिक आमदनी करने में काफी दिक्कतें हो रही है। देखिए ऐसा ही एक लाचारी का वीडियो पटना से। मत रोइए, सुनिए ना, रिक्शा लगा दीजिए यहीं पे, आप चले जाइए छोड़ के। यहाँ लगा दीजिए, हम लोग देखते रहेंगे। यहाँ ऊंचा है, यहाँ रोइए मत, यहाँ रिक्शा लगा दीजिए साइड में। कोई नहीं, कुछ नहीं होगा इधर। आगे बाएं है थोड़ा ही दूर पे, अब पानी खत्म हो जाएगा थोड़ा देर बाद।